हसन, आज आप इतनी जल्दी उठ गए हो? अभी आज मेरा ना कैंडू टेस्ट है और मेरी तबीयत बहुत खराब है। माँ भी घर में नहीं। ओहो, एक मिनट, मैं भी आई। कॉनिक पी जुशादा, इसमें नेचुरली हर्ब्स है जो नेचुरली इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। अभी ये तो बहुत टेस्टी है। ये क्या चीज है? कॉनिक पी जुशादा है, मम्मा इसे हमेशा बनाती हैं। कोल्ड कफ एक्ट, फ्लू से रखे दूर। कैसी तबीयत है अब? कॉनिक पी जुशादा से मैं एकदम ठीक हो गया हूँ और अब मैं कैंगरू टेस्ट में फंस जाऊंगा। ओ चलो चलो, देर हो रही है। ये चल। कॉनिक पी जुशादा, माँ जैसा प्यार, सेहत बड़ा एतबार। फ्रेश एंड हेल्दी, कॉनिक पी जुशादा आपकी सेहत का साथी। मैन्युफैक्चर्ड बाय Zorex Pharma Private Limited।